फेफड़ों में बलगम जमी है, सांस भारी लगती है या सूखी खांसी पीछा नहीं छोड़ती, तो घबराएं नहीं। इन सब से छुटकारा पाने के लिए एक लाल प्याज लें, एक कटा हुआ नींबू, दालचीनी की 2 डंडियां, अदरक का एक छोटा टुकड़ा और लहसुन की 3 कलियां। इन सभी को 2 कप पानी के साथ 10 मिनट तक उबालें। अब यह एक शक्तिशाली पेय तैयार हो चुका है जो फेफड़ों में जमी बलगम को साफ करने में मदद करता है, सूखी खांसी को शांत करता है और श्वसन मार्ग को खोलने में सहायक है। ऐसी जरूरी सेहत वाली जानकारी के लिए इस वीडियो को शेयर करें और हमें फॉलो करना न भूलें।